मुझे बार बार खांसी क्यों हो रही है? क्या ये चिंता की बात है? आ, बार बार खांसी का होना एक इन्फेक्शन को दर्शाता है, एक तरीके के ब्रोंकाइटिस को दर्शाता है। और जैसा कि मौसम बदलने पे किसी भी वायरल इन्फेक्शन की वजह से या बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से लोगों को बार बार खांसी हो सकती है।